Assalamualaikum. Hello everyone. Welcome on my YouTube channel. My channel name is Zahra Info. मेरे YouTube चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन बटन को भी दबा दें ताकि मेरे चैनल पे आने वाली नई से नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलो एवरीवन अपनी नई वीडियो की जानिब चलते हैं। आज मैं आपको लैपटॉप पावर अडेप्टर केबल 03-5M EU पावर केबल 15M IEC C5 स्टेकर ZUC6 socket extensions cable for Dell, Lenovo, ASUS notebook टीवी के बारे में बताने जा रही हूँ। आप ये देख सकते हैं मेरे पास मौजूद है। प्लीज़ मेक श्योर यू शेयर डिवाइस इज सुटेबल बिफोर परचेस। ये आप देख सकते हैं। हमारे पास वन टिक है, दूसरा क्रॉस पे है, वो भी नहीं चलेगा। हमारे पास ये 3 टेबल्स के लिए ये वाला स्पून चलेगा। ये हमारे पास है कॉपर में है, हमारे पास इंक्लूड लिखा है, हमारे पास PVC मेटल्स में है। वायर स्पेसिफिकेशन 3x0.7 mm M2 18 AVG है हमारे पास। ये आप इसके पास देख सकते हैं। इसकी जो है हमारे पास 35 + 0.1 BB 0.1130 IEC 320 C6 IEC 320 C5 आप देख सकते हैं। कंपेटेबल मॉडल्स अमंग्स डेल, सनी, HP, ASUS, Lenovo, तोशिबा, ओकर नोटबुक अडेप्टर IEC C6 फीमेल कनेक्टर। ये आप देख सकते हैं मेरे पास ये अडेप्टर है। ये मेरे पास लैपटॉप के साथ चार्जर कनेक्टर हो रहा है। आप इसको देख सकते हैं केबल को। ये मेरे पास प्रोजेक्टर में है, पावर अडेप्टर का है। में भी यूज़ हो सकता है सोनी के जो PS4 प्रो में है, लैपटॉप में, प्रिंटर में, PS मॉनिटर में, राउटर में, रेडियो में। ये केबल हमारे पास इतनी जगह पे हम इसे यूज़ कर सकते हैं। हम इसे इतनी जगह पे यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास लैपटॉप पावर है अडेप्टर। ये हमारे पास जो है 5 इसके स्टार्स हैं, 3 जो है इसके बैकग्राउंड है, 19 जो है इसके बेस्ट लैंग्वेज है, $58 जो है इसकी प्राइस है हमारे पास। ये बस प्राइस इनके MSF WST है। होलन सीज कोपन्स में है। फ्रेब जो 0.5M से लेके 5M तक है हमारे पास। मैनेज जो है इसकी वायरस प्लस रैबिट्स 5 स्टॉक ऑर्डर मैरर 894 स्टॉक्स फिगर्स प्लस आप इसके क्वांटिटी में दार बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। लाइफ अर्थ ने इसमें है, जर्मनी का है हमारे पास। ये वर्सन जो है इसकी 488 जो इसकी प्राइस है हमारे पास। वर्सेचेबल्स जो है लाइफ अर्जेंट वे है, जून 12 पे था। ये वन चाइना बेस्ड जर्मनी यूबर अली एक्सप्रेस सेवर शिपिंग पनकिटे जेनेटिक 90 टैग कॉफ्रेस्टक्स में है। 432 इसके लाइक्स हमारे पास। डिलाइट 5 स्टोर है हमारे पास। ये आप इसकी देख सकते हैं। ये हमारे पास जो हाँ इसके अब्रेस्टेज भी हैं, अनकाउंटेबल्स वो भी हैं इसके स्पेसिफिकेशंस। कोबो काउंटर में है, 4 पीस फीचर्स एबिस में है। लीड स्टेरियो क्लिप है, 5 पिन फीचर्स एसिपर में है। लाइट टर्मिनल्स पे एक्सटेंशन वायर कनेक्टर है, 3 पिन फीचर्स पे है हमारे पास इसकी मौजूद। 4 पिन कनेक्टर है, 5 पिन कनेक्टर्स पे मौजूद है हमारे पास। ये 5 पिन कनेक्टर है, 6 पिन कनेक्टर DC पावर जो है हमारे पास। TC पावर 5.mm 2.11 कनेक्टर है, 5.5 mm 2.5 mm कनेक्टर। ऑल यूजर प्रोडक्ट वंडर Sorgatable, adjustable and size and gauges why die build dash size change user stream specify wire battles lesson side die product
Farpal, Nigens, Dazens, Die Wireless, So, Weight, by Moglites, Jordans, Vegans, Harmonators, Fireable, Forest, and Mirrors, Orders, Vinator, Hat in Winning, Anders, Abre for Generals, Fala Product for ग्लेजर बिल्डर्स। उम्मीद आप सबको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ में देखे बेल आइकन बटन को भी दबा दें। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।